तो में सीधे चलना है। रेल मंत्री पीयूष गोयल इस समय एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे हैं। सीधे आपको वहां ले चलते हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। साथ ही साथ सुरक्षा सेफ्टी के लिए लगभग 73,000 करोड़ रुपए 73,000 करोड़ जो निर्धारित किया गया है इस बजट में, ये अपने आप में ऐतिहासिक है और भारतीय रेल को सेफ्टी के मामले में जो हमने फोकस दिया है इसको एक प्रकार से दर्शाता है। 600 रेलवे स्टेशंस को डेवलप किया जाएगा, उनका पुनर्गठन किया जाएगा और कल्पना है कि भारतीय रेल के सभी स्टेशन और सभी ट्रेनों में वाईफाई सर्विसेज और सीसीटीवी लगा के सुरक्षा भी बढ़े और सुविधा भी बढ़े। ये कल्पना को भी माननीय वित्त मंत्री ने आज अनाउंस किया। दो बहुत महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट हुए। एक था बेंगलोर में लगभग 17,000 करोड़ रुपए लगा के एक सबर्बन नेटवर्क बनाना, जिसमें लगभग 60 किलोमीटर तो एलिवेटेड रेल होगी, बाकी स्टेशंस डेवलप होंगे और करीब करीब 150-160 किलोमीटर ओवरऑल डेवलपमेंट करके बेंगलोर, जहाँ पे बड़ी लोगों को समस्या रहती है यातायात की, घंटों लगते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, वहाँ पे 17,000 करोड़ का निवेश मंजूरी देने से मैं समझता हूँ कर्नाटक में बेंगलोर में लोगों को बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। मैं खुद एक मुंबई करूँ, मुंबई में 1/3 यात्री भारतीय रेल के सफ़र करते हैं रोज, लगभग 80 लाख यात्री रोज सफ़र करते हैं। सालों साल मुंबई की सेवाओं पे कभी जोर नहीं दिया गया, कभी निवेश नहीं किया गया इतने बड़े पैमाने पे। मैं समझता हूँ 50,000 करोड़ का निवेश इतिहास रचने जा रहा है। मुंबई की सबर्बन नेटवर्क में करीब करीब 11,000 करोड़ के काम, 90 किलोमीटर के डबलिंग के और 150 किलोमीटर के नए लाइंस और साथ ही साथ उसके एयर कंडीशन सर्विसेज और बड़े एयर कंडीशन रेक्स और लाए जाएं, सिग्नलिंग सिस्टम को सुधारा जाए, स्टेशंस पे सुधार किया जाए। 50,000 करोड़ रुपए के निवेश मुंबई कर और मुंबई की रेल सेवाओं को सुविधाजनक, सुरक्षित और तेज गति देने के लिए ये एक ऐतिहासिक निर्णय भारत सरकार ने लिया है। मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस जी और मेरे बीच काफ़ी इस पे विस्तार से चर्चाएं होने के बाद एक होलिस्टिक विजन, कॉम्प्रिहेंसिव रेल डेवलपमेंट प्रोग्राम मुंबई का बनाया गया है। साथ ही साथ रेल यूनिवर्सिटी वडोदरा में अगले इस वर्ष में जून जुलाई से शुरू की जाएगी। एक ओवरऑल भारतीय रेल एफिशिएंटली ऑपरेट करे, उसके ऊपर हम सबका पूरा विशेष ध्यान है और मुझे पूरा विश्वास है आगे आने वाले दिनों में देश भर की जो 18,000 किलोमीटर्स की कैपेसिटी एक्सपेंशन का आज अनाउंसमेंट किया गया और साथ ही साथ लगभग 5,000 किलोमीटर का डबलिंग, ये सब सुविधाएं जमीन पे उतरेंगी तो भारतीय रेल एक आदर्श के रूप में एंड प्रिफर्ड मोड ऑफ ट्रैवल के रूप में फिर एक बार उभरेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। एनी क्वेश्चन? Sir, what is the gross budgetary support in this budget? 55,000 crores. 53,000 कितना? 53,000 crores. पर हमें जरूरत नहीं पड़ी बिकॉज एक्स्ट्रा बजटरी सोर्सेज हमारे पास बहुत हैं, तो हमको उतनी जरूरत नहीं पड़ी, तो इससे हमने मांगा ही लगभग इतना अमाउंट था। 53, 55 इस बीच में हमारी कल्पना थी। 53 is the capital, 2,000 is the revenue. तो टोटल इज 55,000 करोड़, 55,000 करोड़। मुंबई का आपने बताया, महाराष्ट्र के बाकी कौन सा प्रोजेक्ट है, कितना निवेश हो रहा है और कब तक काम शुरू? ऐसे तो कई प्रोजेक्ट देश भर में हैं, जो 18,000 किलोमीटर के प्रोजेक्ट्स जो बताए गए वो देश भर में अलग अलग जगह अलग अलग प्रोजेक्ट्स हैं, वो डिटेल्स मिल जाएंगी।
लेकिन एक निर्णय हमने कल मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी और मैंने लिया है। लातूर एक बैकवर्ड रीजन है महाराष्ट्र का, मराठवाड़ा में पड़ता है। लातूर में एक फैक्ट्री जो शुरू में इलेक्ट्रिक एयर कंडीशन लोकोमोटिव्स बनाएगी MUTP 3 के तहत, और आगे चल के मेट्रो कोचेस बनाएगी, ऐसी फैक्ट्री बनाने का निर्णय कल ही लिया गया है। तो आप सीधा प्रसारण देख रहे थे रेल मंत्री पीयूष गोयल, और जैसा आप जानते हैं कि रेल बजट को अब जो है समाहित कर दिया गया। रेल बजट अलग से अब पेश नहीं होता, रेल बजट और आम बजट जो है वो दोनों एक साथ आते हैं, और इसलिए आज रेल मंत्री जो है जो इस बजट में रेलवे को लेकर जो प्रावधान है उसको लेकर खास तौर से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। और जो मोटी बातें थी, जो सबसे अहम बात है, उन्होंने कहा कि रेलवे का जो फोकस है वो सुरक्षा पर है, सेफ्टी पर है, और उसमें 73,000 करोड़ रुपए रेल सुरक्षा के लिए उसका प्रावधान किया गया है। 600 स्टेशंस, रेलवे स्टेशंस को रीडेवलप किया जाएगा, उनको एक बार फिर से जो है उनको नई शक्ल दी जाएगी। सभी स्टेशंस और सभी जो ट्रेनें हैं उनको वाईफाई से युक्त करने की जो है वो योजना, उसके बारे में खास तौर से जिक्र किया। क्षमता बढ़ाने, रेलवे की क्षमता बढ़ाने, कैसे कि यात्रियों को ज्यादा से ज्यादा वो ले जा सके, और साथ साथ रेलवे की जो एफिशिएंसी है उसको बढ़ाने पर भी लगातार काम हो रहा है, जिसमें 5,000 किलोमीटर की जो ट्रैक है उसकी डबलिंग की बात है। और कुल मिलाकर देखो तो रेलवे के बजट में जो प्रावधान है रेलवे को लेकर, उसमें जो सबसे ज्यादा फायदा अगर कुल मिलाकर देखें तो बैंगलोर, मुंबई और वडोदरा, क्योंकि वडोदरा जो है वो शहर, उसको जो रेलवे विश्वविद्यालय है, यूनिवर्सिटी है, वो वहां पर स्टैब्लिश होगी। तो